दोस्तों, नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़। आज गब्बर की सुहागरात होती है अभी मजा है। और बहुत गर्मी होने के कारण दोनों के बहुत पसीना बह रहा होता है और शर्मीली गब्बर के मारती है, हमको मारो, हमको जिंदा मत छोड़ो साला। तो गब्बर नीचे गिर जाते हैं और कहती है जल्दी से सीतापुर के पावर हाउस से लाइट जोड़कर आओ। तो गब्बर बहुत जोर से भागने लगते हैं अभी मजा आएगा ना भिड़ो। और दरवाजा को फाड़ डालते हैं और जल्दी से कूदकर ट्रैक्टर पर बैठ जाते हैं और नीशू जायसवाल की तरह ट्रैक्टर से स्टैंड करने लगते हैं। और यहाँ पर नेताजी वोट मांग रहे होते हैं, कूद कूद कर अपनी कहानी बता रहे होते हैं। मौसम तो ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा है। और सामने देखते हैं कि गब्बर आ रहा है। दोस्तों, लाइक एंड सब्सक्राइब।